डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू गेट्स मेशर्स। इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं कंपैरिजन ऑफ वेरियस एसडीएलसी मॉडल्स। तो जितने भी एसडीएलसी के स्टैंडर्ड मॉडल्स हैं उनको मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कंपेयर कर रहा हूँ। और मैं आपको बता दूं कि वैसे तो डिटेल में सारी एक्सप्लेनेशन वन बाय वन मैंने एक्सप्लेन की हुई है, लेकिन होता क्या है ना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर हम बात करें या फिर आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी की बात करें, इंटरव्यूज की बात करें, वहां पे कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं, कुछ कुछ ऐसे कीवर्ड्स हैं रिलेटेड टू दीज मॉडल्स जिनको आपको याद करना है और डायरेक्ट क्वेश्चन आपके उन्हीं में से आते हैं। और स्पेशली ये वीडियो की अगर मैं बात करूं तो जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, कोई भी एग्जाम की बात कर लो, उनको एनालाइज किया हुआ है, प्लस फ्यूचर में क्या आ सकता है तो उसको प्रिडिक्ट किया हुआ है। तो एनालिसिस और प्रेडिक्शन दोनों ही इसमें मैंने यूज किया है। तो गाइज फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया तो और डिवाइसेस से सब्सक्राइब करवा सकते हो, बिकॉज सब्सक्राइबर्स बहुत जरूरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले तो आप इसको क्लिक कर लेना फोटो इसकी, ताकि आपको सारा का सारा जो है वो व्यू मिल जाए। अब देखो, क्लासिकल, आइटरेटिव, प्रोटोटाइप, इंक्रीमेंटल, इवोल्यूशनरी, रैड, स्पाइरल एंड एजाइल। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे कहानी स्टार्ट करते हैं। क्लासिकल वाटरफॉल, अगेन मैं आपको बता दूं ईच एंड एवरी पॉइंट आपको एक्सप्लेन किया हुआ है एक एक वीडियो में, लेकिन देखो बेसिक, रिजिड, इनफ्लेक्सिबल, नॉट फॉर रियल प्रोजेक्ट, मतलब बेसिक मॉडल है। सारे के सारे मॉडल्स आपके डिजाइन जो है वो इसी के मॉडल के ऊपर ही हुए हैं। रियल लाइफ प्रोजेक्ट की अगर हम बात करें उसके लिए हम इसको यूज नहीं करते। रिजिड और इनफ्लेक्सिबल मेन पॉइंट है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन पता है किस टाइप के आते हैं? सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं कि लाइक यू आर वर्किंग एज ए लीड मैनेजर या यू आर वर्किंग एज ए सॉफ्टवेयर मैनेजर, आपके पास ये चीज है, ये रिक्वायरमेंट है, ऐसे करके आपको कोई ना कोई पॉइंट दिया होगा और उसके बेसिस पे आपको पूछते हैं कि विच प्रोटोकॉल या विच मॉडल इज सुटेबल फॉर दिस सिनेरियो। मतलब आपको कुछ ना कुछ इस तरीके से पॉइंट दिए होंगे और आपको पूछेंगे कि क्या ये मॉडल वर्क करेगा या नहीं वर्क करेगा। अब यहां पे क्लासिकल वाटरफॉल में जब भी आपको पूछ लिया जाए कि यार इनफ्लेक्सिबल है, रिजिड है, चेंजेस हम नहीं कर सकते, एक एक करके हम स्टेजेस को फॉलो करते हैं, नो पैरेललिज्म, बाय डिफॉल्ट आपका आंसर क्या बन जाता है? क्लासिकल। क्योंकि एक स्टेप होगा, फिर दूसरे स्टेप पे जाएंगे, फिर तीसरी स्टेज पे जाएंगे, फिर चौथी स्टेज पे जाएंगे, और कोई भी चेंजेस यहां पे नहीं कर सकते, कोई भी फ्लेक्सिबिलिटी अलाउ नहीं करता। बनाने के बाद, मतलब जब बिल्कुल रिक्वायरमेंट से लेके मेंटेनेंस तक कोई यूजर की इंटरेक्शन नहीं है। स्टार्टिंग में यूजर की इंटरेक्शन है, उसके बाद जब वो प्रोजेक्ट बन जाएगा तब यूजर की इंटरेक्शन होगी, ठीक है ना। यहां पे ये मेन पॉइंट आ जाता है। देन अगर हम बात करें आइटरेटिव वाटरफॉल की, तो आइटरेटिव वाटरफॉल में अगेन वही है। इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या था? फीडबैक का। इसमें जस्ट उन्होंने एक्स्ट्रा क्या डाला? फीडबैक डाला कि आफ्टर एवरी स्टेज फीडबैक्स कैन बी गिवन टू द प्रीवियस स्टेजेस। ये मेन डिफरेंस है बस इन दोनों में। देन अगर हम बात करें प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप के इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स क्या हैं? ये सिर्फ कीवर्ड्स ही हैं, मैंने यहां पे लिखे हैं। यूजर रिक्वायरमेंट नॉट क्लियर। जब भी आपको क्वेश्चन आ जाए कि भैया यूजर की रिक्वायरमेंट जो है क्लियर नहीं है, मतलब यूजर को ही क्लियर नहीं है, हमें नहीं, मतलब जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है हम उसकी बात नहीं कर रहे, यूजर को ही नहीं पता, यूजर को लग रहा है हाँ मुझे ये भी चाहिए, ये भी आप बना सकते हो या ना बनाओ तब भी चलेगा, मतलब यूजर कंफ्यूज्ड है। तो आप उसके लिए क्या करो? सबसे बेस्ट है प्रोटोटाइप मॉडल बनाओ, उसको डमी बना के दिखा दो। जब उसको पसंद आ जाए तो ठीक है, नहीं पसंद आए तो उसको लगे कि और चेंजेस, तो दोबारा से आप एक नया प्रोटोटाइप बना लो, दोबारा से प्रोटोटाइप बना लो। जब उसको लगे कि हाँ मुझे को यही चाहिए, फिर एक्चुअल में सॉफ्टवेयर को डेवलप करो। यहां पे छोटा सा पॉइंट मैं आप बता दूं, प्रॉब्लम इज वेल अंडरस्टूड। मतलब जब यूजर को पता है कि मेरे को क्या चाहिए, ईच एंड एवरी पॉइंट उसको पता है और वो अच्छे से डिलीवर भी कर रहा है प्रोवाइडर को, तब आप बेस्ट है ये आइटरेटिव वाटरफॉल को मॉडल को यूज करो। अगर यहाँ पे यूजर की रिक्वायरमेंट क्लियर नहीं है, उसको नहीं पता, कंफ्यूज्ड है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, कॉस्टली भी इसमें आ जाता है, क्योंकि डमी आप बार बार बना के दे रहे हो तो वो भी ऑब्वियसली कॉस्ट को बढ़ाएगा, टाइम को, आपके एफर्ट्स को बढ़ाएगा। देन नो अर्ली लॉक ऑन रिक्वायरमेंट। रिक्वायरमेंट के ऊपर कोई लॉक नहीं है। यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट के ऊपर आपने स्टार्टिंग में लॉक लगा दिया, अब नेक्स्ट फेज में आप उन्हीं रिक्वायरमेंट्स के ऊपर काम करोगे। देयर इज नो फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ रिक्वायरमेंट। यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स आप पहले डिसाइड नहीं करते, कुछ रिक्वायरमेंट को लेके चलोगे, फिर उनमें जो जो चेंजेस आपको करने हैं आप उसमें कर सकते हो। यूजर की इन्वॉल्वमेंट हाई है,
यूजर की इन्वॉल्वमेंट एज कंपेयर टू हम इनकी बात करें हाई है, बिकॉज आप डमी बार बार उसको चेक करवा रहे हो। जब डमी फाइनल हो गया, प्रोटोटाइप फाइनल हो गया, तब आप एक्चुअल पे काम कर रहे हो। रीयूजेबिलिटी हाई है यहाँ पे, मतलब जो कंपोनेंट फंक्शन मॉड्यूल्स आपने यूज कर रखे हैं आप उन्हीं को ही दोबारा यूज कर सकते हो। रीयूजेबिलिटी का फंडा इसके अंदर आता है। देन इंक्रीमेंटल मॉडल, जब भी आपको क्वेश्चन में आ जाए कि हाँ जी मॉड्यूल बाय मॉड्यूल डिलीवरी आप कर सकते हो, कस्टमर कहता है कि ठीक है पूरा सॉफ्टवेयर नहीं दे पा रहे तो आप ऐसे करो पहले एक मॉड्यूल बना दो फिर दूसरा बना दो। जहां पे भी आपको क्वेश्चन में इस तरीके का फंडा आ जाए लगा देना किसके ऊपर, इंक्रीमेंटल के ऊपर। ऑब्वियसली फिर इजी टू टेस्ट, इजी टू डीबग। क्यों, हम पूरे को नहीं कर रहे, एक मॉड्यूल बनाया उसको पहले चेक करेंगे, फिर उसके अंदर हमने दूसरे को ऐड कर दिया, फिर उसके अंदर हमने तीसरे को ऐड कर दिया, इस तरीके से मॉड्यूल बाय मॉड्यूल। देन इवोल्यूशनरी सेम ही है दोनों, ये लार्ज प्रोजेक्ट्स के लिए हम दोनों यूज कर सकते हैं। इन दोनों में मेजर डिफरेंस ये है, इसमें भी रिक्वायरमेंट आपकी पहले ही क्या हो जाती है, लॉक हो जाती है। जो रिक्वायरमेंट्स आपने बता दी सॉफ्टवेयर हार्डवेयर व्हाटएवर रिक्वायरमेंट वो लॉक होगी। यहां पे बस इतना है कि आपने रिक्वायरमेंट्स को लॉक नहीं किया, पहले मॉड्यूल में रिक्वायरमेंट्स को आपने लॉक कर लिया बनाया, फिर दूसरे मॉड्यूल के लिए नेक्स्ट आप रिक्वायरमेंट में चेंजेस कर सकते हो हेयर। लेकिन यहां पे रिक्वायरमेंट एक बार में डन, देन यू कैन मॉड्यूल बाय मॉड्यूल आप डेवलप कर सकते हो। बस मेजर डिफरेंस इनमें यही है। देन रैड बड़ा इंपॉर्टेंट है। रैड में अगर हम बात करें रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट, जब भी आपको क्वेश्चन में दिया जाए टाइम के ऊपर आपको कंस्ट्रेंट है, मतलब आपको कोई प्रोजेक्ट है 2 महीने में कंप्लीट करना है जी, 3 महीने में कंप्लीट करना, आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिया जाए या कॉस्ट आपको दे दें कि मेरे को इसी कॉस्ट में कंप्लीट करना है, इससे ज्यादा कॉस्ट नहीं लगानी, चुपचाप आप रैड के ऊपर क्लिक कर देना, क्योंकि आपका यही एक मॉडल है जो आपको टाइम और कॉस्ट कंस्ट्रेंट के ऊपर बात करता है। देन यूजर की इंटरेक्शन हर एक लेवल पे होती है, रीयूजेबिलिटी यहां पे भी है और रीयूजेबिलिटी यहां पे भी है। तो ये भी जो कंपोनेंट सॉफ्टवेयर के आपने ऑलरेडी बना चुके हैं, फंक्शन आपने बना चुके हैं, उनको रीयूजेबल कर सकते हो। देन आ जाता है जी स्पाइरल। जब भी आपको कहीं पे भी रिस्क से रिलेटेड पूछ लें कि वेयर इज अ रिस्क इवैल्यूएटेड, जब हम स्टार्टिंग में रिस्क को इवैल्यूएट करते हैं ऑन एवरी स्टेज वी इवैल्यूएट व्हाट काइंड ऑफ रिस्क कैन बी देयर, चुपचाप आप स्पाइरल मॉडल पे क्लिक कर देना। नॉट फॉर स्मॉल प्रोजेक्ट, ऑब्वियसली आप हर बार रिस्क को एनालाइज कर रहे हो, रिस्क को एनालाइज करना आसान है नहीं है, आपके लिए पूरी एक्सपर्ट टीम होनी चाहिए, तो ये स्मॉल प्रोजेक्ट्स के लिए नहीं है, कॉस्टली है। देन नॉट अर्ली लॉक, इसमें भी कोई रिक्वायरमेंट्स के ऊपर आप अर्ली लॉक नहीं लगा रहे, चेंजेस कर सकते हो, फ्लेक्सिबल है। लेस एक्सपीरियंस डेवलपमेंट कैन वर्क, मतलब यहां पे कई बार पूछ लेते हैं कि मेरे पास जो डेवलपर टीम है वो कम एक्सपीरियंस वाली है, तो कौन सा मॉडल सुटेबल रहेगा। ये रीजन क्योंकि रिस्क जो भी है वो हमने स्टार्टिंग में ही अपने एनालाइज कर लिए। तो इन केस अगर आपके पास डेवलपमेंट टीम थोड़ी कम एक्सपीरियंस है तब भी ये वाला मॉडल चल जाएगा। ये गाइस मैं आपको बता दूं, जितने भी पॉइंट्स मैं ये बोल रहा हूं ना सारे नोट कर लेना, क्योंकि आपको इसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो मिलेगा ही मिलेगा। डिटेल में तो मैंने बता ही दिया, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन आपको, क्योंकि मैंने सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस सारे एग्जाम्स की एनालाइज कर लिए हैं और फ्यूचर में क्या पूछा जा सकता है वो भी प्रेडिक्ट कर लिया, तो इन दोनों के ऊपर ही ये वीडियो बनाई हुई है। देन फाइनली आ जाता है एजाइल मॉडल। एजाइल मॉडल की हम बात करें तो वाटरफॉल और ये सारे जो है वो एक एक स्टेप में काम करते हैं। एजाइल मॉडल जो है वो बिल्कुल न्यू टेक्नोलॉजी है, न्यू आप कह सकते हो, एडवांस्ड आप कह सकते हो टेक्नोलॉजी है, फ्लेक्सिबल है, पैरेललिज्म यहाँ पे है, यहाँ पे हमारे पास पैरेललिज्म थोड़ा कम है एज कंपेयर टू एजाइल। और एजाइल में हमारे पास फंडा क्या होता है, प्रोसेस डिवाइडेड इनटू स्प्रिंट्स, मतलब प्रोसेस को आप स्प्रिंट्स में डिवाइड कर देते हो। 2 से 3 हफ्ते का आपने फिक्स पीरियड कर दिया कि उसी के अंदर अंदर काम करना है, तो आपने वो डेवलपमेंट की, फिर आपने नेक्स्ट डेवलपमेंट की, मॉड्यूल बाय मॉड्यूल ही कर रहे हैं, बट यहाँ पे पैरेललिज्म वर्क करता है। और दूसरा यहाँ पे कोई भी ऐसा फंडा नहीं होता कि एक टीम है या ग्रुप है कि एक लीडर है बाकी सारे सबऑर्डिनेट है, नहीं। यहाँ पे मैक्सिमम क्या होता है कि एवरी पर्सन इज वर्किंग एट सेम लेवल सो दैट दे कैन शेयर देयर आइडियाज फ्रीली। क्योंकि एक कहीं होता है ना कि यार प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट का मैनेजर है, सबऑर्डिनेट्स हैं, वो लोग अपना बस जो काम उनको दे दिया वो लोग कर रहे हैं, एक्स्ट्रा कोई फीचर अप्लाई नहीं कर रहे, मे बी दे आर हेजिटेटिंग कि मैं ना बताऊं इसको। लेकिन जब आप एक टीम के बराबर की तरह काम करते हो, एवरीवन इज इक्वल, वहां पे कहीं ना कहीं डेवलपमेंट और अच्छे लेवल से हो जाती है। तो स्टार्टअप वगैरह में कहीं ना कहीं ये मॉडल जो है वो प्रॉपरली वर्क करता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स गाइस नोट कर लेना। इन पॉइंट्स में से ही आपको क्वेश्चन जो है वो चाहे इंटरव्यूज में, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, कॉलेज यूनिवर्सिटी में थोड़ा डिटेल में आ जाता है, लेकिन बाकी जगह पे आपको इनमें से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। थैंक यू।